किस, मुझे स्कूल के लिए देर हो गई है। तुम मेरी किताबें ढूंढो, मेरा बस्ता बंद करो और मैं अब अगर मैं क्रिस की किताबें होता तो मैं कहाँ छुपता? ये किताब तो नहीं है। मिल गई? हाँ, सिर्फ तुम्हें पेंसिल्स, रूलर, कैलकुलेटर, नोटबुक और प्रोटेक्टर और... हाय क्रिस। है क्रिस। मिच जे, तुम्हें किस चीज की जरूरत है? मुझे देर हो रही है। तुमने पढ़ाई की? पढ़ाई किस लिए? इम्तिहान। इम्तिहान? गेस खोलो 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 खोलो। क्या तुमने कहा इम्तिहान? ये बिल्कुल ठीक है क्रिस। साइंस का टेस्ट, लीवर और फलक्रम वाला। दोस्तों, मेरी बैंड की तैयारी का वक्त था, मैं भूल गया। फलक्रम्स बिल्कुल शीशों की तरह होते हैं, यकीनन। भाई अगर मैं पास ना हो सका तो मैं क्लास के साथ जॉयलैंड पार्क नहीं जा सकूंगा। ओह क्रिस, तुम ठीक हो। और जॉयलैंड पार्क ने आज तक का बिल्कुल नया और जबरदस्त रोलर कोस्टर लगाया है। स्क्रीमिंग थंडर। अच्छा है। जबरदस्त। मुझे एक बार स्क्रीमिंग थंडर पर झूला लेना है, लेकिन मैं इम्तिहान में कामयाब कैसे होऊंगा? कोई ख्यालात? खैर ये टॉड ने भेजा है, शायद तुम इसे देखना चाहो। हे, तुम में से शायद निकम्मो कोई साइंस का टेस्ट भूल गया हो। मुझे जवाब मिल गए हैं। बस अपने फोन में ये कोड दर्ज करो और वो डाउनलोड हो जाएंगे। लेकिन ये मुफ्त नहीं है, तुम्हें पैसे देने होंगे, क्योंकि मेरे वालिद ने मेरा जेब खर्च बंद कर दिया है। टॉड के टेस्ट जवाबात खरीद कर डाउनलोड करने के लिए इसे दबाएं। नहीं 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 क्रिस, ऐसा मत करो। ओह, मैं ऐसे नहीं देख सकता। गेस, जो मुझे करना है वो तो मुझे करना है। ज़मानों का है कला, जहानों का है कला, कलाम है ये जिंदा सदा। सुपर बुक होशाना होशाना, कलाम ये सुपर बुक। होशाना होशाना, कलाम ये सुपर बुक। ठीक है, इसे ले लो। और गेस, इसका एक लफ्ज भी नहीं। जॉय जॉय। क्रिस क्वांटम, ये चोरी है। तुम पकड़े गए तो कोई भी तुम्हारी मदद नहीं कर पाएगा। मैं नहीं, तुम्हारे वालिदैन नहीं, तुम्हारे असातिज़ा भी नहीं। देखो, मैं पढ़ना भूल गया था और मुझे जॉयलैंड पार्क जाना है, लेकिन बगैर टेस्ट पास किए मैं नहीं जा पाऊंगा। तुम्हारा जॉय, इसे छोड़ो, वो मेरा फोन है, इसे वापस दो। सुपर बुक। सुनो, मैं सोचता हूँ अगर सफर का वक्त एक बहाना बन जाए तो। बहुत अच्छे क्रिस। मैं तुम्हें माजी के एक वक्त में 3 लोगों से मिलाने ले जा रहा हूँ जिन्हें खुदा का हुक्म मानने के लिए चुना गया, यहाँ तक कि अपनी जान को खतरे में डालकर भी। ये सबब मेरा है क्रिस, मैं जीत गई। जॉय, तो मेरा फोन वापस कर दो, मुझे इसकी जरूरत है। ऐसे लग रहा है जैसे कोई और भी झगड़ा कर रहा है। अब देखो तुम दोनों ने क्या शुरू किया। हम बच्चे नहीं हैं। तुम देखो, मैं बिल्कुल ठीक था। तुम में हिम्मत है। हाँ, तुमने ये अच्छा नुक्ता चुना। मेरे लिए समझना मुश्किल था। और हमारे मेहमान हमारे साथ मेहमान हैं। हाय, मैं मिसक हूँ, ये सिद्रिक है और ये अबद नजू। मैं जॉय हूँ, ये क्रिस है और ये किस्मो। हम इस तरह अचानक आने के लिए माफी चाहते हैं, लेकिन सुपर बुक ऐसा कभी नहीं करती। तो तुम लोग किस बात के लिए झगड़ा कर रहे थे? हम झगड़ा नहीं कर रहे थे, हम बातें कर रहे थे कि किस तरह बादशाह एक बुत पर पैसे जाया कर रहा है। एक झूठे खुदा का बुत जिसको वो चाहते हैं कि हम सजदा करें, लेकिन हम नहीं करेंगे। जबरदस्त जबरदस्त। और ये ऐसे दिखाई दे रहा है जैसे सोने का हो। हाँ जॉय, ये खालिस सोना है, लेकिन ये बस एक धात है।
हमारे खुदा ने सब कुछ तख्लीक किया, यहाँ तक कि वो सोना जो इस बुत में है। जब हम उससे दुआ मांगते हैं तो वो दुआओं को सुनता और जवाब देता है, क्योंकि वो सच्चा है। तो अगर बुत जिंदा नहीं तो उसे सजदा करने में क्या बुराई? क्योंकि हमारा एक खुदा ही इबादत के लायक है। वो ये हुक्म देता है कि हम दूसरे खुदाओं के आगे ना झुकें। तब भी अगर हम सजदा ना करें तो बादशाह इसे अपने तख्त की खिलाफ वर्जी समझेगा। इसका फैसला करना थोड़ा मुश्किल है। लेकिन क्यों? बस वो करो जो तुम करना चाहते हो। अगर हम बादशाह का हुक्म ना माने तो हमें आग की भट्टी में फेंक दिया जाएगा। देखो मेरी जबरदस्त तख्लीक को किस तरह तमाम बाबुल से नजर आ रही है। मेरे आका इफ्तिताह का इंतजार हो रहा है। जबरदस्त। आज सब मेरे बुत के पांव में सजदा करेंगे। ओह क्रिस, कौन जानता था कि 500 कबल अज़ मसीह में इतना मजा होता होगा। मैं ये तस्वीर लूंगा। टैग अपलोड हो गई और अब तक इसे 35 लोगों ने पसंद भी कर लिया। वाकई? नहीं क्रिस, क्या तुम नहीं समझते? ये 500 कबल अज़ मसीह है। कंप्यूटर तो अभी तक इजाद भी नहीं हुए हैं। तो आज क्या हो रहा है? ये तो एक जश्न ही लग रहा है। हाँ, हर एक के लिए जश्न। सो ये हमारे। ओह, तो वहाँ है वो। मैंने बहुत अरसा पहले ही तुम्हारी गुस्ताखी की शिकायत की थी। ये अपने आला इख्तियारात की कदर नहीं करते। तुम अपने आला इख्तियारात की कदर नहीं करते और तख्त को बेइज्जत किया है। तुमने चुपके से तख्त को बेइज्जत किया है। मेरे पाँव पे खड़े हो और तुम मेरे पाँव पे खड़े हो। ओह, मुझे माफ करना अफसू। मैं जानता हूँ कि ये जश्न तुम्हारे और तुम्हारे खुदा के लिए क्या मानी रखता है। अब हम कहते हैं कि तुम बादशाह के बुत को सजदा करो या फिर ओह, तुम उन्हें बस खाली धमकियों से डरा रहे हो। खाली धमकियां? सिपाही, बादशाह को बताओ कि नमतार ने कहा है कि जश्न शुरू होने को तैयार है। मेरी तरफ से भी बोल देना। और आपसू भी ये कह रहा है। हाँ। दोस्तों, तुम इस बुत को लेकर इतना परेशान क्यों हो रहे हो? बेहतर है कि तुम इस जश्न में जाओ ही नहीं। बादशाह के लोग होते हुए हमारा वहाँ जाना जरूरी है। लेकिन अगर हम इस बुत को सजदा करेंगे तो हम अपने खुदा के हजूर नाफरमानी करेंगे। खुदा की फर्मा बरदारी करना हमेशा एक सही काम रहा है। हालात से कुछ फर्क नहीं। मैं तुमसे कह रहा हूँ, सजदा करो या ना करो, ये ज्यादा बड़ी बात नहीं। गेस, मुझे मदद की जरूरत है। जब तुम उन छोटे बटनों को एक ही तर्ज में दबाओगे तो तुम सीधा उससे बात कर सकती मुझे हो। फोन करने के लिए मदद नहीं चाहिए गिज़्मो, मुझे क्रिस के लिए मदद चाहिए। ये संगीन है। क्रिस पूरी तरह से टॉड से जवाबात खरीदने वाली बात को भूल रहा है और वो सदरक, मीसक और अबदनजू के साथ भी इस बात को भूल रहा है। तुम्हारा मतलब क्या है? उन्हें एक बहुत मुश्किल फैसला करना है गिस, लेकिन वो सही काम कर रहे हैं। यहाँ तक कि उनको आग की भट्टी में फेंका जाएगा बादशाह के बुत को सजदा न करने पर। लेकिन जॉय क्रिस ने कहा है कि वो भट्टी असली नहीं क्रिस है। टेस्ट के लिए झूठ बोल रहा था। इसी तरह वो भट्टी के बारे में भी झूठ बोल रहा है। तुम्हारा मतलब असली है? क्या हमें भी सजदा करना होगा? जॉय, रुको। उम्मत और मुख्तलिफ ज़ुबानें बोलने वालों, तुम्हारे लिए बादशाह का हुक्म है। और जब तुम इन साजों की आवाजें सुनो, करना, नैन और सितार और बरबत और रबाब। क्या हो रहा है? ये वो वक्त है जब हमें फैसला करना है। तो सोने की मूरत के सामने जिसको नबूकदनजर बादशाह ने नस्ब किया है, गिरकर सजदा करो। मेरी टांगें कांप रही हैं, सदरक। हमारे साथ क्या होगा?
पहले की बात सोचो, तुमने कहा था कि तुम ऐसा नहीं करोगे और मैंने कहा था कि वक्त आने पर खुदा हमारे साथ होगा। जी, वो हमारे साथ है। हाँ, खुदा अब भी मुझे ताकत दे रहा है। और जो कोई गिरकर सजदा ना करे उसे जलती हुई आग की भट्टी में डाल दिया जाएगा। गिज़्मो, तो फिर हम साथ खड़े होंगे? हाँ। ठीक है, मैं जा रहा हूँ। दोस्तों, तुम क्या कर रहे हो? आज जो तुम लोगों ने किया, यानी सजदा करने से इनकार, मेरा मतलब तुम बादशाह के पास से अपनी नौकरियां गंवा बैठोगे। मुझे यकीन है बादशाह इसी लम्हे हमारी जिंदगी का फैसला कर देगा। लेकिन तुम्हें कोई मसला नहीं है, है ना? खैर, हो सकता है तुम्हें निचले दर्जे की नौकरी दे दी जाए, क्योंकि यहाँ बादशाह में तुम जैसे लोगों के लिए सैकड़ों नौकरियां होंगी। जैसा कि तुमने देखा होगा, रोशनी करने वाला, दीवार बनाने वाला, और वो जो बुद्ध के जश्न के बाद सफाई करता है, ठीक है? हाँ, और तुम अपने पांव पर खड़े हो जाओ। कोई मसला नहीं। तुम्हें बाद में मिलूंगा दोस्तों। क्रिस, हमारा यहाँ इन लोगों के साथ रहना खतरनाक हो सकता है। परेशान मत हो, मैं उन्हें बस वहाँ छोड़ आया हूँ। वो ठीक हैं, वो सूप पी रहे हैं। क्रिस, वो आज सजदा नहीं करेंगे और बादशाह उन्हें गिरफ्तार करने वाला है। क्या तुम लोगों ने वहाँ पर सिपाही देखे हैं? नहीं। क्या तुमने बड़ी डराने वाली भट्टी देखी है जिसमें से आग की लपटें आसमान की तरफ जा रही हो? नहीं। सही, क्योंकि सिपाही उन्हें आकर गिरफ्तार नहीं करने वाले, और वो आग की भट्टी है ही नहीं। इसके बारे में फिक्र करने की जरूरत नहीं। ये क्रिस, मुझे दो। टॉड के टेस्ट के जवाबात याद करने के अलावा। जॉय, मुझे फोन दो। ये वही है जो बादशाह की बात नहीं मानता। ठीक है क्रिस, मेरा ख्याल है वो सिपाही जो वहाँ नहीं है हमारे दोस्तों को उस भट्टी में ले जा रहे हैं जो वहाँ नहीं है। क्या ये सच है सदरक, मीसक, अबदनजू, कि तुम मेरे माबूदों की इबादत नहीं करते, ना उस सोने की मूरत को सजदा करते हो जिसे मैंने नस्ब किया? मैं तुम्हें एक और मौका दूंगा कि सजदा करो और उस सोने की मूरत की इबादत करो जिसे मैंने नस्ब किया। अगर तुम उससे सजदा न करो तो तुम्हें इसी वक्त दहकती हुई भट्टी में फेंक दिया जाएगा। तब कौन सा माबूद तुम्हें मेरे हाथ से छुड़ाएगा? नबूकदनज़र, इस मामले में हम तुझे कोई जवाब देना जरूरी नहीं समझते। और वो खुदा जिसकी हम इबादत करते हैं वो हमें इससे बचाने की कुदरत रखता है। और ऐ बादशाह, वो हमें तेरे हाथ से छुड़ाएगा। हम तुझे जताए देते हैं कि हम तेरे माबूदों की इबादत ना करेंगे, ना इस मूरत को सजदा करेंगे जिसे तूने नस्ब किया है। तो भट्टी को मामूल से 7 गुना ज्यादा गर्म किया जाए। इन्हें ले जाओ अभी। चलो। इन्हें बांधो। गिज़्मो, मैं उन्हें सुन सकती हूँ। वो इस दीवार के बिल्कुल दूसरी तरफ है। हम तैयार हैं जॉय। ठीक है क्रिस,
कुव्वत ज़रब फलकरम से फासला बराबर। मुड़ने की ताकत के बराबर है। दोस्तों, तुम लोग क्या कर रहे हो? केस हमें उड़ाकर वहाँ ले जाओ। अगर मैंने इसे इस तरह से किया, क्रिस कभी भी अपना साइंस का टेस्ट पास नहीं करेगा और वो कभी भी झूला नहीं ले पाएगा। ये फलकरम क्या करेगा क्रिस? ये हमें उस दीवार पर ले जाएगा। ओह नहीं, ये नहीं। गेस, क्या किताब खराब लकड़ी के बारे में कुछ कहती है? एक और मंसूबा है आइंस्टाइन। गेस, दूसरा मंसूबा, हमें अभी उड़ाकर वहाँ ले जाओ। ओह नहीं, मैंने इन्हें बताया था, मैंने इन सबको बताया था, लेकिन इन्होंने सुनने से इनकार किया। इनको तो आग में फेंक देना चाहिए। तुमने तो मेरे मुंह की बात ही कह दी। हमें उस जगह नीचे जाना होगा और इसे रोकना होगा। मैंने तुम्हें हर मौका दिया, लेकिन तुम्हारा वक्त खत्म हो चुका है। इन्हें भट्टी में डाल दो। मैं नहीं देख सकती। हमें बहुत देर हो गई, वो जा चुके हैं। सिपाही भी आग में जल गए हैं। इनको बादशाह का हुक्म मानना चाहिए था। तुम सही कह रहे हो अफसू। ये होता है जब आप बादशाह का हुक्म नहीं मानते। वो किसको देख रहा है? मैं यहाँ से देख नहीं पा रही। चलो आओ। क्या वो 3 शख्स ना थे जिन्हें हमने बांधकर आग में फेंका था? देखो, मैं 4 इश्कास आग के बीच में खुले देख रहा हूँ। उन्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा। क्या? और चौथा खुदामंद की मानद नजर आ रहा है। उनके साथ अंदर कौन है? अबद नजू ने बादशाह को बताया था खुदा उन्हें भट्टी से बाहर निकाल सकता है। ये जरूर खुदा है। खुदावंद ताला के बंदो, बाहर निकलो और इधर आओ। अरे उनके सर का तो एक बाल तक नहीं खुलता। ना ही उनकी पोशाक चली। सिदरक, मीसक और अबदनजू के खुदा की तमजीद हो, जिसने अपने फरिश्ता को भेजा और अपने बंदों को छुड़ा लिया। उन्होंने उस पर इत्तकाद किया और बादशाह के हुक्म को ना माना और अपनी जान तक निसार करने को तैयार हुए ताकि सिर्फ अपने खुदा के अलावा किसी और माबूद की बंदगी न करें। मैं किसी इंसान को इनके खुदा के खिलाफ बोलने की इजाजत नहीं दूंगा। जो कोई ऐसा करेगा उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए जाएंगे। मेरे पास एक हल है निकलने। ओह, क्या तुम खामोश रह सकते हो? वाकई, और कोई खुदा नहीं जो ऐसे बचा सके। तो बादशाह ने तुम्हें कई और चीजों का हाकिम बना दिया है। और हम पहले से ही कुछ तब्दीलियां कर रहे हैं।
तुम क्या करने वाले हो? दोस्तों, मेरा ख्याल हम वापस जा रहे हैं। आ जाओ जॉय, हमें स्कूल से देर हो रही है। क्रिस, तुम टेस्ट के बारे में अब क्या करने वाले हो? जॉय पेपर, हाँ, पास होने के नंबर। फिर हाँ, क्रिस क्वांटम, ज्यादा अच्छे नंबर नहीं, लेकिन तुम पास हो गए। टेस्ट में बहुत से बच्चों के एक जैसे जवाब थे क्रिस, और वो सब के सब गलत थे। मुझे पता चला तुम्हारे पास भी जवाब मौजूद थे, लेकिन उन्हें ना देखने का इरादा किया। जी, मैं अपनी मेहनत से पास हुआ हूँ, लेकिन मैंने इतने अच्छे नंबर हासिल नहीं किए कि जॉयलैंड पार्क जा सकूं। मेरे ख्याल में इजाफी नंबरों के लिए तुम मुझे इस सवाल का जवाब दो। तारीख में लेवर्स का सबसे पहला जिक्र हमें कब और कहाँ मिलता है? तकरीबन कौन सी सदी में? 5वीं सदी कबल अज़ मसीह, तकरीबन नबूकत नजर और बाबल के वक्त में। लेवर्स के बारे में सबसे पुरानी तसानीफ 3री सदी कबल अज़ मसीह के करीब हुई, लेकिन मैं ये कहूँगी कि तुमने आधा ग्रेड तो खुद ही हासिल कर लिया। पार्क में तफरी करना, आप ऐसा कर सकती हैं? मैं कर सकती हूँ, क्योंकि तुमने चीटिंग का इरादा नहीं किया। इससे भी तुम्हें कुछ मदद मिली है। अब मुझे किसी दूसरे मामले को भी हल करना है। हमारे पैसे वापस करो। लेकिन मेरे भाई ने कहा था वो सही जवाब हैं। ऐसा इसलिए कि टॉड इस साल मैंने कुछ और टेस्ट दिया था। अब तुम मेरे साथ आओ, हम तुम्हारे वालिदैन को बुला रहे हैं। उसकी वजह से हम फेल हो गए। बाकी तमाम लोगों को दोबारा टेस्ट देना है, लेकिन पार्क नहीं जाओगे। खैर, मैंने कभी नहीं सोचा कि मैं ऐसा कहूँगा, लेकिन टॉड सही था। क्या? टॉड? हाँ, उसने कहा था जो भी उसके जवाब लेगा उसे कीमत अदा करनी होगी, और ऐसा लग रहा है कि वो इसकी कीमत अदा कर रहा है। Screaming Thunder! यसु मसीह सल्ले पर कुर्बान हुए, फिर से जिंदा होकर खोए हुओं को बचाया। मेरे तमाम गुनाह माफ फरमा दीजिए, मेरे मंजई मालिक और दोस्त बन जाइए। बदल कर मेरी जिंदगी ऐसे नई बना दीजिए। जीऊं तेरे लिए मैं सदा, मदद तेरी कीजिए। मदद मेरी कीजिए। यसु मसीह सल्ले पर कुर्बान हुए, फिर से जिंदा होकर खोए हुओं को बचाया। मेरे तमाम गुनाह माफ फरमा दीजिए, मेरे मंजई मालिक और दोस्त बन जाइए। बदल कर मेरी जिंदगी ऐसे नई बना दीजिए। जीऊं तेरे लिए मैं सदा, मदद तेरी कीजिए। बदल कर मेरी जिंदगी इसे नई बना दीजिए। बदल कर मेरी जिंदगी, बदल कर मेरी जिंदगी इसे नई बना दीजिए।
सोचो जरा होगा क्या क्या जमानों के सफर में। ऊंची परवास नए रास्तों में बेखुदा के खुल जाते हैं आँखों में। हिकमत है इतनी आया कान हो अगर तो सुने। ज़मानों का है कलाम जहानों का है कलाम। कहानी है सच्ची सदा जो रोशनी देता वो नूर आसमानी जो मोहब्बत देता खुदा। चलो इसमें आओ देखो नया जहां नया एक जहां है हमारे लिए। कलाम है ये जिंदा सदा। सुप्रभु होशाना होशाना कलाम ये सुप्रभु होशाना होशाना